नमस्कार फ्रेंड्स, मुझे आपको स्वागत करुच्ची ओडिया जी टेक चैनल को। आज आपण जो अपडेट रही है एणिकी कार पछ सीट्रे बसिले भी पिंधिबे सीट बेल्ट नहले गणिबे 1000 टंका फाइन। तेबे कौन रही संपूर्ण अपडेट टी चलतु देखा। एमिति वीडियो अपडेट पाइबा सब्सक्राइब करंतु ओडिया जी टेक चैनल को और बेल आइकन दबाई ऑल नोटिफिकेशन कर दियंतु। कार पछ सीट्रे बसिले भी पिंधिबाकु पड़िबो सीट बेल्ट नहेले देबाकु पड़िबो फाइन। ओडिशा रे भी एही नियम बाध्यतामूलक हेबो। एने राज्य परिवहन विभाग पक्षरु परिवहन कमिशनर को चिठी लिखा जायछि। 2 चकिया 3 चकिया गाड़ी बाद जेउ गाड़ी रे 8 रु कम सीट थिबो सेथिरे ड्राइवर निकटरे आगरे बसुथिबा यात्री सीट बेल्ट पिंधिबा बाध्यतामूलक। 8 रु कम सीट विशिष्ट गाड़ी रे पछरे जेउ यात्री सामना को मुह करी बसुथिबो से माने सीट बेल्ट पिंधिबा बाध्यतामूलक। तेबे जेउ माने कार रे पछरे बसिथिबे ओ सीट बेल्ट पिंधि नथिबे चेकिंग बेले धरा पड़िले ड्राइवर ठारू 1000 टंका जोरिमाना आदाय हेबो। सेहीपरि गाड़ी पछ सीट कभर जेपरि सीट बेल्ट पिंधिबारे बाधक न साजे ताहाकु फिटनेस बेले जांच करिबाकु कहा जायछि। कार दुर्घटना रे टाटा सन्स पूर्वतन अध्यक्ष साइरस मिस्त्री मृत्यु पर केंद्र सड़क परिवहन और राजपथ मंत्रालय पक्षरु समस्त राज्यर परिवहन कमिशन को चिठी लिखि सीट बेल्ट पिंधिबा नियम को कड़ाकड़ी करने को कहा जायतिला। दुर्घटना पर प्राण हराइथिबा साइरस मिस्त्री और को पैसेंजर जहांगीर पांडुले केही भी सीट बेल्ट पिंधि नथिले। गाड़ीर पछ सीट्रे साइरस बसिथिले। गत रविवार महाराष्ट्र पालघर निकट चारुती अंचल कार दुर्घटना रे साइरस मिस्त्री मृत्यु घटी। तेबे 2024 सुधा रास्ता दुर्घटना रे मृत्यु संख्या प्राय 50% को ह्रास करने को लक्ष्य रही बोली केंद्र मंत्री नितिन गडकरी कहिसंती। हाईवे पुलिस पक्षरु प्रकाश पाइथिबा तथ्य अनुसार गत 5 वर्ष मध्य महाराष्ट्र रे सड़क दुर्घटना रे 59,000 रु अधिक लोकंक मृत्यु घटिथिबा बेले 80,000 गुरुतर आहत होइचंती। रोड एक्सीडेंट इन इंडिया 2020 रिपोर्ट अनुसार सीट बेल्ट न पिंधिबा जोगु 11% रु अधिक मृत्यु आहत होइतिबा बेले 30.1% मृत्यु और 26% आहत हेलमेट न पिंधिबा जोगु होइछि। 2020 मसिया एही दुर्घटना घटिछि। तो फ्रेंड्स ये थिला आपनक पई किछि अपडेट। जदि आपनक अपडेट भल लागिस तले वीडियो को लाइक कर दियंतु, आपनक सांगन के भितर शेयर करी जानतु। आ जदि आपण हम चैनल नुआ चैनल को सब्सक्राइब करी बेल आइकन दबाई ऑल नोटिफिकेशन कर दियंतु ताकि जते वीडियो अपलोड करिवे आपण देखि परिबे। थैंक यू फॉर वाचिंग।